हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे समोसे बनाने की रेसिपी। समोसे आमतौर पे हम सभी जानते हैं कि कैसे बनाए जाते हैं, लेकिन जो मेथड हम आपको बताएंगे उसमें जो स्टफिंग होती है समोसे की वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी और उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और साथ ही जो उसके ऊपर की लेयर होती है, उसकी पापड़ी जो होती है, उसे थोड़ा और टेस्टी कैसे बनाएं ये भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, हम अपने वीडियो के लास्ट में, जैसे कि आप जानते हैं, आपके साथ एक टिप शेयर करते हैं, तो आप उसको ज़रूर वॉच करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं समोसे बनाना। अब रमज़ान भी आ रहे हैं और तरह तरह की अफ्तार में चीज़ें बनती हैं, तो समोसे भी करते हैं ट्राई। तो समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मैदे को छान लिया है और अब इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जिसमें से नमक ऐड करेंगे। नमक थोड़ा हम आलू के लिए बचा लेंगे, तो यहाँ पर हो गया नमक। और डालेंगे अब इसमें अजवाइन। अजवाइन को हाथ से हल्का सा रगड़ लेंगे, जिससे अच्छा फ्लेवर आए अजवाइन का। तो यहाँ पर अजवाइन भी हो गई। और अब हमें डालना है इसमें घी। घी डालने से पहले इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे, नमक को और अजवाइन को। बीच में जगह बना लेंगे और मेल्ट किया हुआ घी लेंगे, घी इसमें डालेंगे और अब हाथ की हेल्प से पहले इसमें घी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें अजवाइन मिक्स करने का ये फ़ायदा होगा कि इसकी जो पापड़ी होगी, समोसे के ऊपर की जो लेयर होती है, वो और ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। इसलिए यहाँ पर हमने अजवाइन यूज़ की है। और अब यहाँ पर डालेंगे आहिस्ता आहिस्ता पानी, एक टाइट डो बनाएंगे। तो इस तरह से ये डो तैयार हो चुका है। अब इसको एक साइड कर देंगे ढककर। इसको उबाल लिया है, इसको मैश कर लेंगे। जब तक डो थोड़ा तैयार होगा, चिकना होगा, जब तक हम समोसे की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। उसके लिए सबसे पहले आलू को मैश कर लेंगे, छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाए, इस तरह से इसको क्रश करना है। तो अब ये इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में आलू कर लिए हैं। अब इसमें सबसे पहले डालेंगे लाल मिर्च, धनिया पाउडर, रोस्टेड ज़ीरा पाउडर और ये अमचूर पाउडर है, आप इसको ज़रूर डालें इसमें। और ये है अनार। टेस्ट लेने के लिए अनारदाने का ज़रूर यूज़ करें। और समोसे नुकसान ना करें, टेस्ट में भी अच्छे लगें, उसके लिए आप हींग का यूज़ करें। यहाँ पर लिए हमने ये मटर को प्रिजर्व करके रखा था, तो ये हल्की सी गली हुई है। इसको अब बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट ही डालेंगे। और अब डालेंगे सॉल्ट। ये है गरम मसाला। इसमें गरम मसाले का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप इसका ज़रूर यूज़ करें। पिसा गरम मसाला ज़रूर। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को। ये का प्रोसेस करते हैं। इसको रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। थोड़ा सा हाथ पर घी लगाएंगे और इस तरह से हाथ पर लेकर एक बार फिर से इसको अच्छे से मसल लें, जिससे थोड़ा और चिकना ये हो जाए। तो 2 पीस में कर लेंगे, एक को अलग हटा देंगे अभी और दूसरा हिस्सा लेकर उसको इस तरह से बढ़ा लेंगे और उसके बाद में इसके पीसेस कर लेंगे। इस तरह से इसको काट लेंगे, जिससे इसकी लोई तैयार कर लें। और उसको सिर्फ इस तरह से दबा देंगे, ये हमारी लोई तैयार हो जाएगी। और इसको इस तरह से इसमें लगा लेंगे एक साइड में। दूसरा उठाएंगे, इसको इस तरह से दबाएंगे। तो इस तरह से हमने इसको तैयार कर लिया है। अब हम इसको बेलेंगे। उसके बाद में इसको बेल लेंगे इस तरह से, एकदम बारीक बेलेंगे। और तो इस
तरह से इसको बेल लेंगे और बीच में से कट कर देंगे। इस तरह से आप हाथ कर लीजिए और उसकी एक साइड पर सेंटर से पानी लगाइए और उसके बाद में ये वाली साइड आप इस तरह से मोड़ लीजिए और उसके बाद ये वाली साइड यहाँ पर लगाते हुए इसको ऐसे चिपका लीजिए इस तरह से। और नीचे अंदर मेरी फिंगर पड़ी हुई है, ऊपर की साइड से थंब की हेल्प से आप इसको चिपका लें यूं करके। अब ये अच्छे से चिपक गया है। अब इसको हम इस तरह से अपने हाथ पे ले लेंगे यूं। और अब ये आलू की जो स्टफिंग है इसको इसके अंदर इस तरह से भर देंगे। से इसके किनारों पर पानी लगाएंगे इस तरह से और सेंटर वाला पार्ट उठा के पहले यहाँ सेंटर में लगाएंगे यूं करके। और ये अब साइड्स जो है इसकी ये इस तरह से चिपका देंगे। ये देखिए ये अच्छे से बिल्कुल चिपक चुका है। ये हमारा समोसा बनकर एकदम तैयार है। इसी तरह से ही सारे बना के दिखा देते हैं। इस तरह से हाथ पे लेंगे और पानी लगाएंगे आधी साइड में और उसके बाद और उसकी दूसरी लेयर यूं करके रखेंगे। अंदर की साइड फिंगर रखेंगे और ऊपर थंब से इसको दबा देंगे। यहाँ पर फ्रेंड आपको दबाते पे ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि अगर पानी के साथ ये अच्छे से दब नहीं पाया तो फिर इसके मुंह खुल जाएंगे फ्राई होते पर और समोसे सब फैल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि आप इसको अच्छे से चिपकाएं जिससे ये बिल्कुल खुले नहीं फ्राई होते पर। अब इसकी साइड में इस तरह से पानी लगा लेंगे और सेंटर से दबाते हुए पहले इसकी एक साइड दबाएंगे इस तरह से और फिर दूसरी साइड से दब जाए तो यहाँ पर ये बनके तैयार। हम आपको फ्रेंड एक और आसान सा तरीका दिखा रहे हैं, क्योंकि हो सकता है हाथ पे लेके कुछ लोगों को बनाने में प्रॉब्लम हो, तो वो नीचे ही रखा रहने दें इस तरह से और यहाँ पर पानी लगाएं और उसके बाद में इस तरह से पलट लें, लेयर पे लेयर लगा लें और फिर हाथ पे ले लें और उसके बाद में इसको दबा लें इस तरह से। यहाँ पर देखिए अच्छे से दब गया है ये। अब इसको आप इस तरह सेंटर से दबाते हुए इसको प्रेस करते जाइए यूं करके। इस तरह से सभी समोसे बनाकर यहाँ पर एक बार के फ्राई होने के समोसे तैयार हो चुके हैं। इसको हम पहले फ्राई करेंगे और उसके बाद में जब तक ये फ्राई होंगे हम और समोसे तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप सारे समोसे इकट्ठा तैयार कर लें और उसके ऊपर गीला कपड़ा करें, निचोड़ें कपड़े को और उसके बाद में ढक दें समोसों को, जिससे इसके ऊपर की लेयर हवा से सूखे नहीं और आप फिर फ्राई कर लें इनको। और या फिर इस तरह से आप कर लें कि बनाते जाएं और फ्राई करते जाएं। तो चलिए फ्राई करते हैं। घी को कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया है। इसके लिए हमें मीडियम गर्म ही घी चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो समोसों की लेयर एकदम से जल जाएगी और वो क्रिस्पी नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ पर मीडियम गर्म ही घी रखेंगे और आहिस्ता आहिस्ता सारे समोसे इसमें डाल देंगे इस तरह से रखेंगे और फ्राई होने देंगे आहिस्ता आहिस्ता जब तक और समोसे तैयार कर लेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए। अब एक साइड इसकी फ्राई हो चुकी है, आहिस्ता से इसको पलट देंगे इस तरह से। समोसे भी दोनों साइड से फ्राई हो चुके हैं। तो इस तरह से सभी समोसे पेपर टिश्यू पे निकाल लेंगे। अब बाकी समोसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। एक राउंड के समोसे तैयार हो चुके हैं, इसी तरह से बाकी समोसे भी तैयार कर लेंगे। और आपने देखा कितनी इजी तरह से कितने अच्छे समोसे बनकर रेडी हो चुके हैं घर में, और घर की बनी चीज़ की तो बात ही अलग होती है। साथ ही हम आपको फ्रेंड्स बता दें, आपको हम समोसा पट्टी बनाने की भी रेसिपी दिखाएंगे, जिससे आप रोज़ों में आसानी से, अगर इस तरह से आपको टफ लग रहा है तो आप समोसा पट्टी बनी रखी होंगी तो आराम से आप उसके स्प्रिंग रोल और पैटी या फिर समोसे बनाकर तैयार कर सकते हैं झटपट। अगर समोसा पट्टी बनी हुई घर में रखी होगी तो आप इसको बेलने की उलझन से बच जाएंगे। तो आपको रेसिपी भी हम आपको दिखाएंगे।
रमज़ान के लिए। तो यहाँ पर अभी इसको एंजॉय कीजिए और रमज़ान में इसको बनाइए और खाइए, और ज़रूर हमें बताइए आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। पहले देखते हैं आज का हमारा टिप क्या है। कहीं पर अगर पेंट के दाग लग गए हैं तो आप दो चीज़ों से उसको साफ़ कर सकते हैं। एक तो आप या तो उसको केरोसिन ऑयल से यानी कि मिट्टी के तेल से साफ़ करें, या फिर आप उसको गर्म सिरके से साफ़ करें, तो धब्बे एकदम चले जाएंगे। ये था आज का टिप। नेक्स्ट वीडियो में नए टिप के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।